ପଶ୍ଚିମବଙ୍ଗ ରେ ନିର୍ବାଚନ ଚାଲିଛି ଏବଂ ଆଜି ଚତୁର୍ଥ ପର୍ଯ୍ୟାୟ ମତଦାନ ମଧ୍ୟ ଚାଲିଛି। ତେବେ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଅଛୁ ବାଲି ନିର୍ବାଚନ ମଣ୍ଡଳୀରେ ଏବଂ ଏଠାକାର ଯିଏ ବିଜେପି ପ୍ରାର୍ଥୀ ଅଛନ୍ତି ବୈଶାଳୀ ଡାଲମେ ଆମ ସହିତ ଉପସ୍ଥିତ ଅଛନ୍ତି। ମ୍ୟାଡ଼ାମ ଆପକୋ ଅର୍ଗସ କି ଚ୍ୟାନେଲ ମେ ସ୍ୱାଗତ କରତେ ହୈଁ। ତୋ ଇସ ସାଲ ତେବେ ଏଥର କେମିତି ଦେଖୁଛନ୍ତି ପୂର୍ବ ନିର୍ବାଚନ ଅପେକ୍ଷା? ଦେଖନ୍ତୁ ପୁରା ଆଗେ ଯେଟା ଦେଖିଛି ଏଖନ ଯେଟା ଦେଖିଛି ଆଗେ କି ଅଛି ବୋଲନ୍ତୁ ଏତ ଭୟ ପେତ ନା ଏଥେକେ ଟିଏମସି ଲୋକେରା ଏଖନ ପ୍ରଚଣ୍ଡ ଭୟ ପେ ଗେଛେ। ଏଖନ ପବ୍ଲିକେ ଭୋଟ ଆଟକାବାର ଚେଷ୍ଟା କରୁଛେ, ମାନୁଷের হাত ধরিয়ে ভোট করিয়ে দিচ্ছে ওদের বাটনে। হ্যাঁ টিএমসি রা ওরা প্রচন্ড ভয় পেয়ে গেছে, দে আর মানে এক্সট্রিমলি স্কেয়ার্ড যে তারা বুঝতে পেরে গেছে পায়ের তলা থেকে মাটি সরে গেছে। আর আগেও দেখেছিলাম যে এত ভয় পায়নি, এবছর তো প্রচণ্ড ভয় পাচ্ছে। আর আর পাবলিক কিন্তু ওরা যতই আটকাবার চেষ্টা করুক পাবলিক কিন্তু নিজের ভোট নিজেই দেবে। বুথ রিগিং বড্ড হচ্ছে, রিগিং হচ্ছে প্লাস এ চলছে, এজেন্ট বসতে দেওয়া হচ্ছে না। তারপরে আগেই রাস্তাতে 60 নম্বর বটে দিবাকর বলে একটা লোক আছে এক্স কাউন্সিলরের হাজব্যান্ড, সে হাত থেকে কেড়ে নিচ্ছে, এসব করছে। পূর্বর তো আপনার টিএমসি রে থিলে, তারপরে এবে বিজেপি রে মিশিলে প্রার্থী হইছন্তি, বিধায়ক মধ্যে এই অঞ্চল রইছন্তি, আপন কেতে মানে অলগা কোন লাগুচি বিজেপি রে আসিকরি আপনকু কাহিকি বিজেপি রে হঠাৎ যোগ? দেখুন মানুষ এবার বিজেপি কে ভোট দেবে তার একটাই কারণ হচ্ছে যে মানুষ আগে 34 বছরের সিপিএম গভর্নমেন্ট দেখে নিয়েছে, তারপরে টিএমসি গভর্নমেন্ট নিয়েছে, এরপরে মানুষ বুঝে গেছে যে সিপিএম গভর্নমেন্টেও যা টর্চার চলেছে টিএমসি গভর্নমেন্টে 10 বছর ধরে শুধু কাটমানি সরকার চলেছে। এবার মানুষ নিজের জন্য ভোট দিতে চান এবং নিজের জন্য নিজে উন্নয়নের স্বার্থে ভোট দিতে চান। এবারে ওরা 5 বছরের জন্য বিজেপি গভর্নমেন্ট দেখবে, কেন ডাবল ইঞ্জিন সরকার চায়, যেখান থেকে সেন্ট্রাল থেকে ফান্ড আসবে আর এখানে কাজ হবে। ডাবল ইঞ্জিন সরকার হলে বিকাশ বিকাশ রেলগাড়ি দৌড়েগা ওর জোরসে, দৌড়েগা তো জরুর, বিকাশ ফান্ড আয়েগা তো দৌড়েগাই, ফান্ড ফান্ড ইজ ইম্পর্টেন্ট, পয়সা কে বিনা তো কাম নেই হতা, কোই ফ্রি মে দেখি জো কন্ট্রাক্টর কো কাম দেঙ্গে, কোই তো ফ্রি মে নেই কাম করেগা, পয়সা দেনা পড়েগা কাম হোগা। জেসে ইয়াহ পে 5 সাল মে আপ দেখিয়েগা, ইয়াহ কা রাস্তা ঘুমা কে দেখিয়ে না আপ লোগ কা ক্যামেরা মে, ফান্ড নেই আয়া, রাস্তা নেই বন পায়া, ড্রেনেজ নেই বন পাই, তো কেসে হোগা? আগর পয়সা আয়েগা তবি তো কাম হোগা, কোন কন্ট্রাক্টর ফ্রি মে কাম করেগা? विधायक के पास पैसा नहीं आता था। 60 लाख रुपए में 3 शहर नहीं चलता है, 60 लाख रुपए में 3 किलोमीटर रास्ता हो सकता है। हाँ क्योंकि कॉरपोरेशन का फंड वो आना चाहिए, कॉरपोरेशन से खुद का काम होना चाहिए, राज्य से पैसा आना चाहिए, जो जहाँ पे हाँ खराब जो भी प्रॉब्लम है जहाँ पे ड्रेनेज के लिए हो, अर्बन डेवलपमेंट से आना चाहिए क्योंकि ये अर्बन है हम लोग का अर्बन एरिया, तो अर्बन डेवलपमेंट से कुछ फंड नहीं आया, कॉरपोरेशन से कुछ भी नहीं आया। विधायक का 60 लाख रुपये सपोज मार्च में आता है 60 लाख, 3 रास्ता 3 किलोमीटर, एक एक 20 लाख लीजिए या 15 लिख दीजिए, 4 किलोमीटर, 4 किलोमीटर मेरा मार्च से अप्रैल तक मेरा ख़त्म हो गया, फिर मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी, तो और बाकी 11 महीना कैसे चलेगा फंड नहीं रहने से? का आवश्यकता बहुत है लेकिन उसके हिसाब से फंड बहुत कम है, तो नहीं दिया जाता है, नहीं दिया जाता है अर्बन डेवलपमेंट से, जैसे नहीं है कॉरपोरेशन से काम नहीं किया, जैसे यहाँ पे हर चीज़ में कट मनी, इलीगल कंस्ट्रक्शन, और फंड जनरेट होगा कहाँ से? सब तो एक्स काउंसिलर लोग कट मनी खा लेते हैं, पहले बिल्डिंग का सैंक्शन का फीस कॉरपोरेशन के पास नहीं जाता है, परसेंटेज नहीं पूरा ही बिल्डिंग का सैंक्शन वही खा लेते हैं वो लोग। हाँ यहाँ पे बंगाल में अभी ऐसे ही हो गया, आप लोग समझ नहीं पाएंगे, उड़ीसा से आए हैं तो वैसे वहाँ पे नहीं होता है, यहाँ पे होता है कि बिल्डिंग का 2 तला का सैंक्शन कॉरपोरेशन से लाया, बाकी का 7 तला उठाया कॉरपोरेशन, वो एक काउंसिलर लोग की सैंक्शन अथॉरिटी है, कॉरपोरेशन के पास पैसा नहीं जाता है। लास्ट रिएक्शन लेना चाहिए आपसे, आप तो पहले टीएमसी में थी अब बीजेपी में आ गई हैं, तो इस साल कितना आशावादी है? आप अब खुद के वोट बैंक से इलेक्शन लड़ रही हैं या बीजेपी या मोदी जी के चेहरे से लड़ रही हैं? देखिए मोदी जी का जो ये है बहुत बहुत अच्छा छवि है, और मैं बहुत खुश हूँ कि मैं भी ये कटमनी सरकार छोड़ दिया, क्योंकि लाइक आई एम एन ऑनेस्ट पर्सन, और मैंने बार बार आवाज़ उठाई थी जब टीएमसी में थी कि देखिए ये लोग पब्लिक का पैसा वो लोग चोरी कर रहे हैं, तो उन लोग ने सोचा कि नहीं उसकी ज़रूरत नहीं है, बट बीजेपी इज़ अ ऑनेस्ट पार्टी एंड बीजेपी वो लोग ऑनेस्ट पीपल को ही लेते हैं, जैसे मैं वहाँ पर गई हूँ तो मैं उन लोग का काम मैं कर पाऊँगी, और कोई आज तक एक पैसा का आरोप नहीं उठा पाया। मैंने किताब मैंने लॉन्च किया है उसमें एक एक पैसा का हिसाब दिया हुआ है, 294 कॉन्स्टिट्यूएंसी में मैं अकेली विधायक हूँ, जो भी पार्टी से हो मैंने अकेला ये किताब निकालने का मैंने साहस रखा, और मैंने क्या क्या 5 साल में काम किया वो भी। आपको
पिताजी का बहुत बड़ा नाम है, तो उनके हिसाब से मतलब उसका कितना आपको यहाँ पे पिताजी के नाम से वोट मिल सकता है आपको, या आपका खुद ही खुद अपना अपने दम से लड़ रही हैं? नहीं देखिए, ऑफ कोर्स फैमिली बैकग्राउंड इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि देखिए कोई चोर चीटिंगबाज आदमी को पसंद नहीं करते हैं। यहाँ पे बहुत देख ले चुके हैं, जो चोर चीटिंगबाज पार्टी सब देख चुके हैं। अभी एक ऑनेस्ट चेहरा आदमी के पास बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और ऑफ कोर्स माई फादर इज़ अ वेल नोन फिगर ऑल ओवर द वर्ल्ड, तो उनका इतना अच्छा छवि है सबके पास, ऑफ कोर्स इट्स अ बिग एडवांटेज फॉर मी। बाली का विकास और लोगों का विकास, लोग कैसे मतलब पहुँच पाएंगे? ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे आम सहित आलोचना करते जे अच्छा बालीर विधायक प्रार्थी जी अच्छा वैशाली डालमिया, तबे से आशावादी अच्छा जे एथर मोदी प्रधानमंत्री मोदी छवि को लेकिन से निर्वाचन लड़े और सहित ए अंचल विकास करेंगे, और से जहाँ जो आक्षेप करते कट मनी सरकार ठार चली जेकोसी विकासमूलक कार्य होकोसी बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन ठूर आरंभ कर रास्ता कम सबुति कट मनी रोटे प्रकार जो ये प्रभाव रही, तेणु से बीजेपी जो टीएमसी छाड़ी बर्तमान बीजेपी लड़ुं, तेज आज तो भोट ग्रहण चली फलाफल घोषणा हेले ही किए विजय किए पराजय तार जो चित्र सामना को आसो वर्तमान से आशावादी अच्छा जे एथर तर निहाती भाव विजय हम, और ये जो भ्रष्टाचार चलती जो दुर्नीति चलती तहार अंत घटव। बालीरू कैमरा पर्सन आदित्य प्रदीप्त महापात्र अर्गस्ट।